लो जी जनाब एक्सीवेटर नवा आया साडा लै भी उस्ताद अगे भी वही उस्ताद लैके आया तो फिर जो बैठा ना वो उस्ताद अगे उन्हें ही लाई सी अगे भी हूँ भी उही लान लगा स्टार्ट तो हो गई आ हम चले लगे दिखाने आ चलो भी फैर सीधे मारे नी खबर जट आ गया पहला कत्ल होया 47 नी खबर जट आ गया ਇਹਦਾ ਸਿਆਪਾ बड़ा भैन जी की कटाई पुठे पासे आ इस टाइम कटाई ਇਹਦੀ परलिया टायरां ते आ हैं सादा रंग वेखने वाला ही बंदा इस टाइम अंदर उतरना मांगता था नहीं इधर बैठे वापस डैमेज करेगा क्या टायर वाला ये क्या डैमेज करेगा टायर वाला है मालूम है टायर वाला वापस ऐसा करेगा भाई अरे वो लॉक हो गया ना उसका ये वो है वो भी उसका दोनों एक 3 एक्सीवेटर हो गया अभी तीन बाइक है ये एक जीसी दो जीसीबी है एक बार बुलेट है शावल है क्या हुआ उतरता कि नहीं और ये लॉक होया ना ਇਹ ਉਸਤਾਦ ਦੀ ਹੁਣ ਹਰ ਜਾਣੀ ਸਮਝ ਲਓ ਅੱਗੇ ਤੇ ਚੈਨ ਵਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਕੇ ਸੌਂ ਰਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਾਇਰ ਵਾਲੀ ਵੀ ਦੇਣੀ ਅੱਗਾ ਪਿੱਛਾ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਆ ਸਤਿਆਨਾਸ਼ ਕਰਦਾ ਜੀ